खांसी दो तरह की होती है, सूखी खांसी और गीली खांसी। खांसी को दूर करने के उपाय: काली मिर्च 3 ग्राम, पुराना गुड़ 20 ग्राम, गाय का दही 50 ग्राम। मिर्चों को बारीक पीस लें, फिर तीनों को मिलाकर सुबह शाम खाने से 3-4 दिन में खांसी ठीक हो जाती है। अतीस का चूर्ण 3 ग्राम शहद के साथ चाटने से खांसी ठीक हो जाती है। गुड़ पुराना 10 ग्राम, सरसों का तेल 10 ग्राम, दोनों को मिलाकर चाटने से खांसी और दमा दोनों नष्ट हो जाते हैं। सुहागा फुलाकर एवं बारीक पीसकर शीशी में भर लें। 1 ग्राम दवा शहद में मिलाकर दिन में 3-4 बार चटाएं, खांसी ठीक हो जाती है। अदरक का रस 1 चम्मच और शहद 1 चम्मच मिलाकर दिन में 3-4 बार चाटने से कुछ ही दिनों में कफ खांसी ठीक हो जाते हैं। 1-2 ग्राम अजवाइन खाकर ऊपर से गर्म पानी पीकर सो जाने से सूखी खांसी, दमा और श्वास रोग में शीघ्र ही लाभ होता है। भुनी हुई फिटकरी 10 ग्राम और देसी खांड 100 ग्राम, दोनों को बारीक पीसकर आपस में मिला लें। सूखी खांसी में 125 ग्राम दूध के साथ और गीली खांसी में 125 ग्राम गर्म पानी के साथ सोते समय लें। काली मिर्च और मिश्री बराबर लेकर पीस लें। इसमें देसी घी मिलाकर छोटी छोटी गोलियां बना लें। 1-1 गोली दिन में 3-4 बार चूसने से खांसी ठीक हो जाती है।